हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। मैं शंकर कुमार स्वागत करता हूं आपका लर्नर्स एकेडमी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। तो हमने पिछली क्लास में जाना था कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना को जानकारी लेने के लिए हमें किस तरह के सोर्सेज की ज़रूरत थी। तो हमने वहाँ पे प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष मतलब डायरेक्ट और इनडायरेक्ट पार्ट में उसे बांटा था। तो आज उसी के कंप्लीशन के पार्ट में, कंटिन्यूएशन के पार्ट में आज हम बात करने जा रहे हैं। सोर्स 1 टू अंडरस्टैंड द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ। पृथ्वी के आंतरिक संरचना को जानने के लिए हमारा पहला जो स्रोत है वो है भूकंप। भूकंप मीन्स अर्थक्वेक। अगर मैं थोड़ा सा इसे छोटे छोटे पार्ट में अगर ब्रेक डाउन करूं, अर्थक्वेक, अर्थ मीन्स पृथ्वी और क्वेक मीन्स कंपन या फिर हिलना, ठीक है ना। और इसी पृथ्वी को अगर मैं यहीं से इसे ट्रांसलेट करूं, भू प्लस कंपन से हमारा क्या बन रहा, भूकंप। ये जो एक बेसिक जो एब्रिविएशन मैं तोड़ के इसे समझा रहा हूं, यहां से आप समझ सकते हैं कि दोनों साइड से आप हिंदी में अगर भूकंप पढ़ रहे हैं या फिर उसका सिंपली आप इंग्लिश फॉर्म अर्थक्वेक यूज कर रहे हैं, तो दोनों का सिंपल सा मतलब है पृथ्वी का कंपन, पृथ्वी का हिलना, ठीक है। तो पृथ्वी का हिलना ये जो हमारे पास है, ये कुछ रीजन हो गए इनके पीछे कि वो क्यों हमारे पास ये जो क्वेक आ रहे हैं, जो वाइब्रेशन आ रहे हैं, वो क्यों आ रहे हैं, ठीक है। उसको मैं लेटर पोर्शन में डिस्कस करूंगा। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा डायग्राम के थ्रू इसे समझने का। ये हमारे पास जो टेक्टोनिक प्लेट से जो हमारे पास वहाँ पे कैसे भूकंप का जनरेशन होता है इनसाइड द अर्थ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सपोज दैट ये हमारे पास एक क्रॉस सेक्शन है हमारे पास इंटायर अर्थ के क्रस्ट का, ठीक है। अब इस क्रस्ट की अगर मैं बात करूं तो मान लीजिए कि इस पॉइंट पे आपका सबसे पहले भूकंप आया होगा। भूकंप आने के पीछे क्या रीजन थे, मैंने पहले ही बताया था कि टेक्टोनिक प्लेट थे हमारे पास मेंटल में, जो लिक्विड है मैग्मा उसके ऊपर फ्लोट कर रहा है। या फिर एनी रीजन हो सकता है कि जो टेक्टोनिक प्लेट के ऊपर कुछ जो रॉकी सबस्टांस है वो आपस में कोलाइड कर लिए, या फिर हमारे पास टेक्टोनिक प्लेट ही एक दूसरे से कोलाइड कर दिए। अब टेक्टोनिक प्लेट आपस में कोलाइड करेंगे तो वहाँ पे भी हम लोग बात करेंगे कि वहाँ पे किस तरह का कोलिजन होगा। हमने उसे बताया था कि वहाँ से हमारे पास माउंटेन का फॉर्मेशन होता है। और अगर सिंपली छोटे छोटे हमारे पास प्लेट्स आपस में टकरा रहे हैं तो वहाँ से हमारे पास क्या जनरेट हो सकता है, नॉर्मल भूकंप स्टार्ट हो सकता है। और उस भूकंप को अगर हम वहाँ पे, अब चूंकि जहां से कंपन स्टार्ट हो रहा है वहां पे सिंपली वाइब्रेशन क्या है, फॉर्म ऑफ एनर्जी है। वो एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ वाइब्रेशन हमारे इनसाइड द अर्थ, वो रॉकी सबस्टांसेस के बीच में या फिर हमारे पास टेक्टोनिक प्लेट्स के बीच में, या फिर जो भी वहां पे लिक्विड है या फिर सॉलिड है या फिर जो भी वहां पे मटेरियल है, वहां पे उनके फॉर्म में वो वो ट्रेवल कर रहे हैं, ट्रांसमिट हो रहे हैं। तो फर्स्ट पॉइंट पे मैं बताना चाहूंगा कि मान लीजिए कि यहां से हमारा जो भूकंप का पहला पोजीशन था वो यहां पे था, ठीक है। जिस पॉइंट से हमारे पास अर्थ के इनसाइड जहां से भूकंप स्टार्ट होता है, जहां से ऊर्जा निकलती है, एनर्जी निकलती है इन द फॉर्म ऑफ वाइब्रेशन, वो हमारा क्या कहलाएगा, अर्थ के अंदर का उद्गम केंद्र। दैट इज द मेन सोर्स ऑफ एनर्जी। अब एनर्जी को आप यहां पे क्या बोलेंगे, वाइब्रेशन मीन्स कंपन। यहाँ पे यही पॉइंट जो है हमारे पास मेन सोर्स ऑफ एनर्जी और वाइब्रेशन है। और यही एनर्जी क्या हो रहा है, ट्रैवल कर रहा है इन ऑल डायरेक्शन। और किस तरह से, आउटवर्ड डायरेक्शन में। आउटवर्ड, या फिर आप इधर बोलोगे इधर भी तो ये है ना कि इधर भी मूव कर रहा है, इसके चारों तरफ, इस सेंटर से आउटवर्ड डायरेक्शन में चारों तरफ क्या कर रहा है, मूव कर रहा है, ठीक है। जब ये मूवमेंट हो रहा है तो ये मूव करके मान लीजिए कि क्रस्ट के पार्ट में गया। अभी तो ये मान लीजिए कि जिस पॉइंट पे है, अब चूंकि ज्यादातर ये जो अर्थक्वेक जो आता है या फिर जो भी हमारे पास जो ओरिएंटेशन चेंज होते हैं क्रस्ट के, वो ज्यादातर हमारे पास वो हो रहे हैं लिथोस्फीयर। मैंने कल बताया था कि ज्यादातर हमारे पास जो भी चेंजेज हो रहे हैं हमारे क्रस्ट में, वो लिथोस्फीयर में हमारे पास, जिसका डेप्थ था 200 किलोमीटर इनसाइड द अर्थ। तो ज्यादातर जो भी हो रहे हैं वो हमारे पास लिथोस्फीयर में हो रहे हैं। तो लिथोस्फीयर के एक क्रस्ट वाले पार्ट के अलावा भी तो हमारे पास वहां पे मेंटल और कोर है। मेंटल के अलावा जो अगर हमारे पास लिक्विड या सॉलिड वाला पार्ट है उसमें भी ये ट्रेवल करेंगे, ठीक है। तो जब ये ट्रेवल कर रहे हैं तो हमारे पास ये चारों डायरेक्शन में अपने पॉइंट से वो चारों डायरेक्शन में फैल रहे हैं। फैलने के दौरान क्या हो गया कि जब वो क्रस्ट के सरफेस पे, सबसे ऊपरी सरफेस पे, इसके ठीक 90 डिग्री वाले पोजिशन पे, एट ठीक
ठीक यहाँ पे ठीक 90 डिग्री वाले पोजीशन पे एट राइट एंगल, आप बोल सकते हैं इसके ठीक परपेंडिकुलर है। तो इस पॉइंट पे जब हमारे पास उस सरफेस पे आया, हमारे पास ये अपना क्रस्ट का सबसे पहला सरफेस है, और ये हमारे पास इंटीरियर पोजीशन है, हमारे पास इंटीरियर पार्ट है हमारे पास अर्थ का, इंटीरियर पार्ट ऑफ क्रस्ट का, मीन्स ये हमारे पास लिथोस्फीयर में है। ठीक है, तो इस पार्ट में जब हमारे पास यहाँ पे उद्गम केंद्र से जब ऊर्जा निकली, एनर्जी निकला इन टर्म्स ऑफ वाइब्रेशन, तो वो चारों डायरेक्शन में, इन ऑल डायरेक्शन वो क्या ट्रेवल करते हुए क्रस्ट के पास पहुंचा। तो फर्स्ट पॉइंट जहां पे सबसे पहले वो वाइब्रेशन हमें फील हुआ क्रस्ट पे, उस पॉइंट को हमने क्या बोला, अधिक केंद्र, दिस मीन्स एपी सेंटर। अब ये एपी सेंटर ही हमारा पहला पॉइंट है ऑन द क्रस्ट वेयर वी कैन फील द वाइब्रेशन ऑफ अर्थक्वेक फॉर द फर्स्ट टाइम। तो यहाँ पे जो हमारे पास जो एपी सेंटर पे जो हमारे पास जो बिल्कुल ठीक 90 डिग्री एबव हमारे पास है और क्रस्ट पे है, उसे हम बोल रहे हैं एपी सेंटर। मीन्स अगर आपको सिंपल समझना है तो आप इसे एक बार फिर से समझ सकते हैं कि हाइपो सेंटर वो हो गया इनसाइड द अर्थ पोजीशन, जहाँ पे हमारे पास क्या हो रहा है कि जहाँ से हमारे पास अर्थक्वेक का ऊर्जा वहाँ से चारों डायरेक्शन में निकल रही है, और ठीक उसके 90 डिग्री पोजीशन पे जब वो क्रस्ट पे आके जहाँ पे पहले बार हमारा फील होता है, हमें कंपन फील होता है, क्विक फील होता है और वहाँ पे वाइब्रेशन फील होता है, तो ठीक उस पोजीशन को हम बोल रहे हैं दैट इज एपी सेंटर। अब ये चारों जो हमारे पास डायरेक्शन में ऊर्जा निकल रही है, मान लीजिए कि फर्स्ट पोजीशन पे आप यहां पे हैं और ठीक एक सेकेंड बाद आपको अगर ये वाइब्रेशन अगर फील हुआ आपने, मतलब आप यहां पे हो, आपके फ्रेंड ठीक आपके कुछ डिस्टेंस है, ठीक है, तो मान लीजिए ए आप इस पोजीशन पे और आपके कुछ एक सेकंड के बाद, ठीक एग्जैक्ट एक सेकंड के बाद उनको फील हुआ कि आपने वहां पे भूकंप फील किया, तो भाई आप इन्हें आप एक सिंपल सा हम लोग टर्म यूज करते हैं 8 किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से, अगर वहां पे हमारे पास इनका टाइम हमारे पास अगर एक सेकंड का गैप है, तो वहां पे हमारे पास जो उनका वाइब्रेशन है, उनका स्पीड अगर है तो 8 किलोमीटर पर सेकंड वहां पे मापा जाएगा, मतलब वो 8 किलोमीटर पर सेकंड के रफ्तार से वो मूव कर रहे हैं। ठीक है, तो ये अर्थक्वेक का जो हमारे पास था सिंपल स्ट्रक्चर था कि कैसे वो शुरू हो रहे हैं और कैसे हमारे पास क्रस्ट पे पहुंच के उनका क्या क्या इंपैक्ट हो रहा है। ठीक है, तो अब हम लोग बात करते हैं कि कैसे हम अपने जो ये अर्थक्वेक हैं इनको कैसे हम फर्दर अपने दो पार्ट में बांट रहे हैं। ठीक है, तो चलिए इसका क्लासिफिकेशन को हम देखते हैं। इसकी क्लासिफिकेशन की अगर मैं बात करूं तो अर्थक्वेक वेव दो पार्ट में मैं इसे बांट सकता हूं। फर्स्ट वन इज बॉडी वेव एंड सेकेंड वर्ड इज सरफेस वेव। ठीक है, बॉडी वेव को मैं लेटर दो पार्ट में बांट रहा हूं, प्राइमरी वेव और सेकेंडरी वेव। ठीक है, सरफेस बेस मीन्स धरातलीय भूकंपीय तरंगे, और बॉडी मीन्स हो गया ये सतहीय भूगर्भीय तरंगे। ठीक है, तो ये जो हमारे पास क्लासिफिकेशन है बहुत सिंपल है, आप इसे समझ सकते हैं आसानी से, बॉडी वेव और सरफेस वेव। जैसा कि यहाँ पे सरफेस मतलब इनसाइड द अर्थ। ठीक है, तो इनसाइड द अर्थ की अगर मैं बात करूं तो इनसाइड द अर्थ की बात करूं तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि फोकस से जब ऊर्जा निकलती है, तो फोकस मतलब उद्गम केंद्र से जब ऊर्जा निकलती है मीन्स वो जब वो हमारे हाइपो सेंटर के पास पहुंचती है, मतलब क्रस्ट के पास जब पहुंचती है, तो उनके हिसाब से बेसिक क्लासिफिकेशन है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं बॉडी वेव का। ये बॉडी वेव हमारे पास हाइपो फोकस से निकल के प्रॉपरली एक डायरेक्शन में, चारों डायरेक्शन में ट्रेवल करते हुए वो अपना डिस्टेंस ट्रेवल करती है। ठीक है, अब इन्हीं के डेंसिटी के हिसाब से चूंकि ये वेरी कर रहे हैं, तो इसे मैंने दो पार्ट में बांटा।
ठीक है, प्राइमरी वेव और सेकेंडरी वेव। अब देखिए इस बॉडी वेव के अलावा मैं इनको एक बार बता देता हूं कि मान लीजिए कि हाइपोसेंटर तक पहुंचते पहुंचते उन्होंने क्या किया कि जो क्रस्ट के जो रॉकीस सबस्टांस है उनमें उनसे पहले हमारे पास जो फोकस के पास जो कंपन स्टार्ट हुआ था इनसाइड द अर्थ, तो वो फोकस के पास से जैसे जैसे हमारे पास वो आगे बढ़े तो उन्हें मान लीजिए उसके बीच में कहीं और से कोई रॉकीय सबस्टांस मिल गए। अब रॉकीय सबस्टांस में हल्का सा भी उनका जो कंपन आ रहा था फोकस के थ्रू, जो वाइब्रेशन आ रहा था, अब उन्होंने क्या कि वो कंपन रॉकीय सबस्टांस में काफी ज्यादा इनॉर्मस अमाउंट ऑफ वहां पे वाइब्रेशन ला दिया। अब उस वाइब्रेशन के चलते भूकंप आएगा, ठीक है ना। मतलब यहाँ पे दो कॉज हो गए, एक तो हमारे पास भूगर्भिक मतलब बॉडी वेव भी वहां पे काम कर रहे हैं, और लैटर जो हमारे पास हो रहा है कि जो लैटर इनके चलते बॉडी वेव के चलते जो रॉकी सबस्टांस में जो हमारे पास इनके वाइब्रेशन जो जनरेट हुआ दोनों मिल के अब इफेक्ट कर रहे हैं। और ये क्या करता है ना कि सबसे बड़ा दिक्कत है कि ये काफी लेट से हमारे पास पहुंचते हैं, तो इनको डिटेक्ट करने के लिए हमारे पास और इनको संभालने के लिए हमारे पास या फिर इस वक्त हमें संभालने के लिए काफी कम टाइम मिलता है, और ये काफी ज्यादा काफी ज्यादा ये डिस्ट्रॉय करते हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से हमारे पास ये लेट आ रहे हैं, और ये हमारे पास जो रॉकी सबस्टांसेस हैं इसमें दो चीज आप जोड़ सकते हैं, बॉडी वेव प्लस रॉकी सबस्टांस वाइब्रेशन ऑफ रॉकी सबस्टांस, दोनों मिलके काफी लेट दोनों मिलके जो वाइब्रेशन पैदा करेंगे वो हमारे पास यहाँ पे पहुंचेंगे सरफेस पे, जिसके चलते ये क्या होगा काफी ज्यादा हमारे लिए हार्मफुल रहेगा। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूं बॉडी वेव का, तो बॉडी वेव को हमने दो पार्ट में बांटा है, प्राइमरी वेव और सेकेंडरी वेव। प्राइमरी वेव की बात करें तो ये हमेशा मान लीजिए कि फोकस से जब जनरेट हुआ तो हमारे जो सरफेस है इसके ऊपर, फोकस से ठीक ऊपर जो सरफेस है उसके ये पैरेलल मूव कर रहे हैं, ये पैरेलल डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो मतलब हमारे पास यहाँ पे जो मैक्सिमम होगा तो क्या होंगे कि मान लीजिए कि दो टेक्टोनिक प्लेट है, अगर यहाँ पे इसका बाउंड्री और ये इसका बाउंड्री, तो मान लीजिए कि ये इससे टकराएंगे, ये फोर्स इनको लेके इनसे टकराएंगे, तो क्या हो जाएगा इनमें या फिर कंप्रेशन हो जाएगा, या फिर दोनों इनमें क्या होगा कंप्रेशन हो सकता है, यहाँ पे मतलब संकुचन हो सकता है इसमें, या फिर एक्सपेंशन हो सकता है। यहाँ पे प्लेट्स के बीच में क्या हो सकते हैं कंप्रेशन और एक्सपेंशन हो सकता है। अब ये जो वेव है इस तरह के वेव को हम लोग बोलते हैं ट्रांसवर्स वेव, मींस अनुदैर्ध्य तरंगे, ठीक है। अब इनके चलते हमारे पास जो मूवमेंट हो रहा है वो कैसा हो रहा है, कंप्रेशन हो रहा है और एक्सपेंशन हो रहा है। और ट्रांसवर्स वेव हमें पता है, आपने थोड़ा सा अगर साइंस पढ़ा होगा तो आपको ये पता होगा कि सॉलिड में सबसे ज़्यादा लिक्विड, उसके बाद फाइनली सबसे लिस्ट वो गैसियस में ट्रेवल करते हैं, बट वो सारे मीडियम में ट्रेवल करते हैं। वेस्ट थिंग इज दैट। तो हमारे पास ये ट्रांसवर्स वेव का नेचर हो गया। तो प्राइमरी वेव से हमारे पास जो इफेक्ट आ रहे हैं इन कंपेरिजन टू सेकेंडरी वेव से थोड़ा उनका इम्पैक्ट हमारे या वो कैसे हमारे लिए हार्मफुल कम है, वो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि ये हमारे ओरिजिनल जो सरफेस है क्रस्ट के सरफेस के ठीक पैरेलल अपने डायरेक्शन के अलॉन्ग वो मूव कर रहे हैं, जिसके चलते हमारे पास क्या होगा टेक्टोनिक प्लेट आपस में टकरा के सिकुड़ जाएंगे, या फिर एक्सपेंशन हो गया, या फिर वो आपस में टकरा के एक दूसरे से दूर हो जाएंगे, ठीक है। तो वहां पे क्या हो सकता है कंप्रेशन होगा और एक्सपेंशन हो गया। तो ये इस तरह के वेव को हम लोग क्या बोलते हैं ट्रांसवर्स वेव, और ये हमारे पास सॉलिड लिक्विड गैस तीनों में ट्रेवल करते हैं, ठीक है। तो अब इसके बाद मान लीजिए कि इसकी मैं स्पीड की बात करूं तो स्पीड इनका मोटा मोटी होता है 15.8 किलोमीटर पर सेकेंड। मतलब आप सोच सकते हैं 15.8 किलोमीटर पर सेकेंड काफी ज्यादा तेजी से काफी ज्यादा तेजी से ये मूवमेंट कर रहे हैं, इसलिए हमारे लिए क्या है, फिर भी वो हमारे लिए क्या है हार्मफुल है। अब सेकेंडरी वेव की मैं बात करूं, ठीक है। तो सेकेंडरी वेव में क्या हो रहा है कि ये जो जनरेट हो रहा है फोकस के बाद, तो ये जो हमारा सरफेस है फोकस से जब ये जनरेट होते हैं तो ठीक ये क्या करते हैं हमारे सरफेस की तरफ मूव करते हैं, डायरेक्ट हमारे सरफेस की तरफ मूव किए। जब ये डायरेक्ट हमारे पास इनका जो वेव डायरेक्ट सरफेस की तरफ मूव कर रहा है, और हमारे सरफेस के वो हमेशा पैरेलल ये मूव कर रहे थे, जबकि ये हमारे पास क्या है उनके ऊर्ध्वाधर मतलब ठीक वर्टिकल डायरेक्शन में उन पे जाके टकरा रहे हैं, जिसके चलते क्या होगा मान लीजिए कि यहाँ पे ये टकराया तो ऊपर वाला सरफेस हमारा ऊपर हो गया यहाँ से ये पोर्शन, और ये पोर्शन हमारा नीचे हो गया। मतलब यहाँ पे हमारे पास क्या होगा उभार आएगा
या फिर गर्त आएगा, ठीक ना, जिसको हम लोग यहाँ से ये भी जानते हैं कि इससे हमारे पास सेकेंडरी वेव के थ्रू ज़्यादा हमारे पास जो वर्टिकल और अपवार्ड डायरेक्शन में और या फिर डाउनवार्ड डायरेक्शन में उनका हमारे लैंड्स का मूवमेंट होता है, ठीक है। तो ये उभार और गर्त हमारे पास जब भी आ रहे हैं और वर्टिकल डायरेक्शन में जब हमारा वेव मूव कर रहा है तो वैसे वेव को आप बोल सकते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव, ठीक है। तो लॉन्गिट्यूडनल वेव, सॉरी दिस इज longitudinal wave and this is transverse wave, सॉरी, ठीक है। तो ये हमारा ट्रांसवर्स वेव हो गया और इसी को हम बोल रहे हैं अनुप्रस्थ, मतलब ये हमारे पास अनुप्रस्थ तरंगे हैं। तो ये जो हमारे पास उभार और गर्त जो आ रहा है इसके चलते सेकेंडरी वेव के चलते आ रहा, और जो हमारे पास ट्रांसवर्स वेव रहते हैं, लॉन्गिट्यूडनल वेव हमेशा सॉलिड लिक्विड गैस में ट्रेवल करेंगे और ट्रांसवर्स वेव हमारे पास सॉलिड में ही ट्रेवल करते हैं, लिक्विड स्टेट में नहीं और गैसेस स्टेट में नहीं, ठीक है। तो इस हिसाब से हम बता सकते हैं कि ये तीनों जो हमारे पास फिनोमेना है, तो अगर मान लीजिए कि अभी हमें पता चला कि कहीं से भूकंप जनरेट हुआ और हमें इतना देर के बाद कहीं और पे पता चला, मतलब हमें ये बता सकते हैं कि दो डिस्टेंस के बीच में कितना टाइम का गैप था, कितने देर के बाद वहां पे फेल हुआ, उसके चलते हम लगा सकते हैं कि वो कहां से जनरेट हुआ, मींस कि उसका एक्यूरेट डिस्टेंस क्या था। तो सिस्मोग्राफ हमारे पास इंस्ट्रूमेंट है, seismograph is the instrument with which we can calculate the exact position and the intensity of the earthquake। तो ये इस इंस्ट्रूमेंट के थ्रू हम लोग उसके इंटेंसिटी के बारे में जानकारी लेते हैं और फिर बाद में हमें पता चल जाएगा इसका पोजीशन। तो अब हमारे पास प्राइमरी वेव और सेकेंडरी वेव का हमें पास एक मोटा मोटा जानकारी हो गया। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ कि ये हमेशा ट्रेवल कर रहे हैं हमारे पास सरफेस के पैरेलल, ये है हमेशा पैरेलल टू सरफेस, पैरेलल टू हमारे सरफेस, ठीक है। और ये हमारे पास हमेशा वर्टिकल डायरेक्शन में हमारे पास वहां पे मूव कर रहे हैं, तो जिसके चलते ये हमारे लिए ज़्यादा हार्मफुल है। अगर मैं सरफेस वेव की बात करूं तो इसके बाद हमारे पास ये काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल हो जाता है। और ये चूंकि सबसे पहले हमारे पास सरफेस के पास पहुंच पा रहे हैं, क्रस्ट पे सबसे पहले पहुंच पा रहे हैं, इसलिए इसके बारे में हमारे पास थोड़ा टाइम मिल जाता है, जानकारी भी मिल जाता है। लेकिन ये इसके लिए हमारे पास थोड़ा लेट से आते हैं, लेकिन ये जब भी आते हैं तो काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए डिस्ट्रॉयल रहते हैं। इसलिए हमारे पास सेकेंडरी वेव काफ़ी हमारे लिए हार्मफुल है और प्राइमरी वेव थोड़ा सा हार्मफुल तो ये भी है, लेकिन फिर भी इनका इंटेंसिटी थोड़ा कम रहता है। और ये धरातलीय तरंगे जो बॉडी वेव हो गए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल है। तो अब मैं मूव करता हूँ कि कैसे ये पी वेव और एस वेव, देखिए जो हमारे पास जो सेकेंडरी वेव है इनको एस वेव बोला जाता है और इनको पी वेव बोला जाता है, ठीक है। तो सेकेंडरी वेव चूंकि पता है कि ये ट्रांसवर्स वेव है और काफ़ी लिमिटेड मीडियम में वो ट्रैवल कर सकते हैं, मीन्स वो समझिए तो सिर्फ सॉलिड मीडियम में ट्रैवल करते हैं। तो हमें अगर कुछ देर के बाद जो वेव आएगा वो हमारे लिए ऑब्वियसली होगा सेकेंडरी वेव। तो सेकेंडरी वेव भाई उसके बारे में हमारे पास ये जानकारी हो कि अभी यहाँ पे कुछ देर बाद जो वेव आ रहा है, तो दोनों के बीच में जो हमारे पास डिस्टेंस रहा, दोनों का इंटेंसिटी क्या रहा, तो उसके थ्रू हम जानकारी लगा सकते हैं कि कहाँ से जनरेट हुआ। जब वो सॉलिड से जनरेट हो रहा है तो मीन्स हमें ये पता चला कि सॉलिड से पार होके वो आ रहा है, सिंपली वो सेकेंडरी वेव होगा और सिर्फ सॉलिड में वो जनरेट होगा। तो उसके बारे में हमें यहाँ से साइंटिस्ट को ये बताने में मदद मिलता है कि जहाँ से भी सेकेंडरी वेव आ रहा है, दिस मीन्स कि वहाँ पे क्या है, कोई सॉलिड मटेरियल है। और अगर सॉलिड मटेरियल से अगर वो ज़्यादा पास कर रहा है तो कोई भी वाइब्रेशन हमें पता है कि डेंसिटी पे डिपेंड करता है, मैटर के डेंसिटी पे। अगर वो उस मैटर का डेंसिटी बहुत ज़्यादा, अगर उस मैटर का डेंसिटी बहुत ज़्यादा, दिस मीन्स वहाँ पे मैक्सिमम वाइब्रेशन होगा और मैक्सिमम वाइब्रेशन के चलते वहाँ पे मैक्सिमम क्वेक अवेलेबल होगा। तो क्वेक अगर हमारा मैक्सिमम इंटेंसिटी पे है, रिक्टर स्केल पे हमारा ज़्यादा लेवल, उसका रीडिंग ज़्यादा आ रहा है, तो सेकेंड हमारे पास वहाँ पे मैटर करेगा कि जो भी वहाँ पे जो सबस्टांस है इनसाइड द अर्थ, जो सॉलिड मटेरियल अवेलेबल है वो काफ़ी ज़्यादा डेंसिटी वाला है। मतलब वहाँ से हमें ये पता चलेगा कि उस जहां से वो जनरेट हो रहा है उस पोर्शन पे, अर्थ के उस स्ट्रक्चर से हमें ये जानकारी मिलेगा कि वहां पे कौन सा सबस्टांस है और किस तरह का वहां पे डेंसिटी है। मतलब इसीलिए हमने पढ़ा कि कैसे अर्थक्वेक इज कंसिडर्ड एज द वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स टू अंडरस्टैंड द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द अर्थ। यहां से इसीलिए हमारे पास सेकेंडरी वेव इज यूज्ड टू डिटेक्ट द इंटायर और इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द अर्थ।
तो आपको पता चला। तो अब एक छोटा सा हम एक जानकारी लेते हैं कि कैसे इसका शैडो रीजन है और कहां से हमारे पास, चूंकि ये सिर्फ सॉलिड मीडियम से ट्रेवल कर सकता है सेकेंडरी वेव, और पी वेव हमारे पास सॉलिड और लिक्विड से ट्रेवल कर सकते हैं और इवन गैस में भी ट्रेवल करते हैं। तो कैसे हमारे पास, जबकि इंटायर अर्थ में तो हमारे पास सॉलिड लिक्विड है, तो क्या लिक्विड में हमारे पास सेकेंडरी वेव नहीं निकलेगा? जब सेकेंडरी वेव नहीं आएगा तो क्या उस रीजन में कोई भी भूकंप नहीं आएगा? तो उसको हम देखते हैं कैसे उसको डिटेक्ट किया जा सकता है, या फिर वहां पे उस रीजन पे क्या होगा। देखिए, ठीक है, दिस इज नॉर्थ, दिस इज साउथ, साउथ, दिस इज वेस्ट, ईस्ट, अगेन नॉर्थ, साउथ, वेस्ट एंड ईस्ट। दिस इज नॉट नेसेसरी, बट मैं ग्लोब पे बात कर रहा हूँ तो एक बार आपको ये बताना जरूर होता है कि व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ, एक्चुअल डायरेक्शन ऑन द मैप। ठीक है, तो सपोज दैट ये, चूंकि अगर ये हमारे पास 0 डिग्री है तो इसके अपोजिट ये हमारे पास 180 डिग्री है। ठीक है, इनसाइड द अर्थ हमारे पास जब पी वेव पार किया, मान लीजिए कि पी वेव जब ट्रैवल कर रहा है तब क्या हो रहा है हम देख रहे हैं। पी वेव जब ट्रैवल किया तो हमें कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर मिले अर्थ के अंदर। मान लीजिए कि ये हमारा क्रस्ट है और क्रस्ट के ऊपर ये हमारे पास हाइपोसेंटर है, ये हमारे पास सॉरी ये क्या है हमारा एपीसेंटर है। ठीक है, ये हमारा एपीसेंटर है, मतलब अधिकेंद्र है। कहाँ पे? क्रस्ट पे, ऑन क्रस्ट। ठीक है, तो यहाँ से क्रस्ट से हमें पता चला कि क्रस्ट पे ये ट्रेवल कर रहा है चारों डायरेक्शन में। ठीक है, अचानक क्या हो गया कि इस रीजन में हमें कोई भी पी वेव डिटेक्ट नहीं हुआ। फिर ठीक है, हमारे पास कुछ देर बाद हमें पता चला कि इस रीजन में पी वेव हमें डिटेक्ट हो रहा है। ठीक है, इस वेव में, इस रीजन में पी वेव डिटेक्ट हुआ। ठीक है, इस रीजन में हमें अचानक पता चला कि पी डिटेक्ट हो रहा। यहाँ पे जब इन्होंने मापा, मान लीजिए यहाँ पे अगर 0 डिग्री और ये 180 डिग्री है, दिस मीन्स कि ये हमारे पास 105 डिग्री ईस्ट था और दिस वाज आल्सो 105 डिग्री वेस्ट, और यहाँ पे हमारे पास है 145 डिग्री और दिस इज आल्सो 145 डिग्री। ठीक है, तो क्या पता चला कि इस रीजन में, इस रीजन में हमें कोई भी पी वेव डिटेक्ट नहीं हो रहा है। ठीक है, ये हमारे लिए शैडो हो गया पी वेव। ये भी रीजन हमारे लिए क्या है? शैडो ऑफ पी वेव। ठीक है, मैं अभी यहाँ पे इस वेव को बताता हूँ। ये हो गया 0 डिग्री, दैट इज 180 डिग्री। अगेन दिस इज 105 डिग्री, दिस इज 145 डिग्री, अगेन दिस इज 145 डिग्री, दिस इज 105 डिग्री। ये हमारा हो गया एपी सेंटर। एपी सेंटर से इस वेव निकला, दैट इज सेकेंडरी वेव।
दैट इज सेकेंडरी वेव। ये इंटायर पोर्शन 105 से 105 तक, इस पोर्शन को क्या बोल रहे हैं? शैडो रीजन ऑफ एस वेव। देखिए, तो इसे समझिए कुछ इस तरह से कि एपी सेंटर से, अधिक केंद्र से हमारा ऊर्जा निकलना स्टार्ट हुआ, सारी डायरेक्शन में वो मूव किया। और अभी चूंकि हम जान रहे थे कि पी वेव हमारे पास कैसा वेव है? लॉन्गिट्यूडनल। और लॉन्गिट्यूडनल वेव हमारे पास क्या करते हैं कि सॉलिड, लिक्विड और गैस तीनों में इनका मूवमेंट है। अलग बात है, सॉलिड में सबसे ज़्यादा है, आफ्टर दैट लिक्विड एंड देन गैस। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे अगर बात करूँ तो ये हमारे पास एस वेव है, और इसका जो मूवमेंट था सिंपली सिर्फ कहाँ पे था? सॉलिड में। ठीक है, तो आप सिंपली एज्यूम कर सकते हैं कि शैडो रीजन जो हमारे पास है एस वेव में, यहां से कोई बोलेगा कि भाई चूंकि ये सॉलिड में यहां तक सॉलिड था, इसके बाद अचानक यहाँ पे सॉलिड खत्म हो गया, तो हमारे पास इसीलिए यहाँ पे हमारे पास लिक्विड आ गया। तो लिक्विड में हमारे पास ये तो ट्रेवल करता नहीं है, और हमें पता है कि कुछ लोग बोलते ही हैं, और उन्होंने कुछ जानकारी लिया हो कि लिक्विड तो हमारे पास अर्थ के अंदर है ही इन द फॉर्म ऑफ मैग्मा। जैसे मैं बात करते रह रहा हूँ, तो मैग्मा के चलते हैं लिक्विड फॉर्म में, इसलिए वो ट्रेवल नहीं करेगा। ठीक है, क्लियरली। तो अब मैं इधर की बात करूं तो यहां पे हमें पता चला था कि सॉलिड वेव था, लेकिन अगर ये लिक्विड था, अब चूंकि जो डेंसिटी गैप हो रहा है, डेंसिटी गैप के चलते, मीडियम के डेंसिटी गैप के चलते सॉलिड का डेंसिटी ज़्यादा होता है देन लिक्विड, और डेप्थ फॉर द गैस का सबसे कम होता है डेंसिटी। तो अब उस डेंसिटी के चलते अगर मैं बात करूं तो जब वो वेव मूव कर रहे हैं, वेव जब ट्रेवल कर रहे हैं वन मीडियम टू अनदर मीडियम, तो क्या करते हैं वहां पे वो एक डायरेक्शन में पार्टिकुलरली टिल्ट हो जाते हैं। मतलब उनका डायरेक्शन क्या हो जाता है? वहां से रिफ्लेक्शन या फिर क्या हो, रिफ्लेक्ट कर जाते हैं, या फिर वहां पे रिफ्रैक्ट कर जाते हैं वो, या फिर वहां पे हो सकते हैं वो फिर फर्दर किसी और डायरेक्शन में टिल्ट करके बैकवर्ड डायरेक्शन में या फिर किसी और डायरेक्शन में वो मूवमेंट करने लगे। ठीक है, तो सॉलिड, और वो सिर्फ कैसा वेव करेगा? हमेशा जब भी करेगा तो लॉन्गिट्यूडनल वेव ही करेगा, क्योंकि वो लिक्विड में ट्रेवल कर रहा है, अब जब या फिर और गैसियस स्टेट में भी ट्रेवल कर रहा है। तो लॉन्गिट्यूडनल वेव होने के चलते जब हमारे पास एपी सेंटर से सॉलिड से पास होते हुए जब वेव लिक्विड मीडियम में मतलब स्टार्ट हुआ इन करना, तो वहां पे क्या हो गया कि उनका डायरेक्शन चेंज हुआ, इसलिए क्योंकि उनका डेंसिटी चेंज हो गया। जब डेंसिटी चेंज हुआ तो वो क्या हुए? एक पार्टिकुलर डायरेक्शन में वहां से शिफ्ट कर गए। तो इसीलिए मैं यहाँ पे बता रहा हूं कि अचानक उन्हें क्या हो गया, अब रीजन देना स्टार्ट करोगे कि यहाँ पे कुछ लिक्विड वाला पार्ट आ गया हो। ठीक है, जब लिक्विड वाला पार्ट आना स्टार्ट हो गया तो जो मैक्सिमम जो हमारे पास जो यहाँ पे जो वेव आ रहे होंगे वो क्या करने लगे? मूव करके एक पार्टिकुलर डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट होने लगे। ठीक है, एक पार्टिकुलर डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट होने लगे, और जाते जाते हुए 105 डिग्री इससे 105 डिग्री वेस्ट तक वो जाके रुक गए। और फर्दर जो हो गया कुछ हमारे पास सीधे डायरेक्ट, जिनका इंटेंसिटी जिस पी वेव का ज़्यादा था, वो लेटर हमारे पास 145 से 145 वेस्ट टू 145 ईस्ट तक वो वहाँ पे उनका रिजल्ट, वहाँ पे वो आउटपुट उनका मिलता है। तो ये हमारे पास पी वेव, इधर भी पी वेव, बट 105 टू 105 वो नहीं मूवमेंट कर पाए। क्यों? क्योंकि वहाँ पे पी वेव का क्या हो गया? वहाँ पे रिफ्लेक्शन हो गया। ठीक ना, रिफ्लेक्शन के चलते वो क्या हो गए? 105 में। और चूंकि अब रिफ्लेक्शन हुआ, क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्यों हुआ रिफ्लेक्शन? ड्यू टू डेंसिटी चेंज। डेंसिटी चेंज क्यों हुआ? क्योंकि वहां पे मीडियम चेंज हुआ। मीडियम चेंज क्यों हुआ? क्योंकि वहां पे पहले से सॉलिड था, फर्दर वहां पे लिक्विड हो गया। ठीक है, और ये सॉलिड और लिक्विड के चलते हमारे पास वहां पे मीडियम चेंज हुआ, और उस मीडियम के चलते हमारे पास डेंसिटी चेंज हुआ, और उस डेंसिटी चेंज के चलते हमारे पास वहां पे रिफ्लेक्शन हो रहा है। अब उस रिफ्लेक्शन के चलते हमारे पास यहाँ पे आप बता सकते हो कि जो 105 टू 145 वाला रीजन पूरा क्या हो गया? 105 टू 145 डिग्री पूरा क्या हो गया? शैडो रीजन फॉर पी रीजन। फिर से हमारे पास 105 टू 145 डिग्री, दैट इज ऑल्सो शैडो रीजन फॉर द पी रीजन। दोनों साइड अगर मान लीजिए 0 डिग्री से 180 डिग्री अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करूं, तो ये हमारे पास
वेस्ट हेमिस्फेयर हो गया और ये हमारे पास ईस्टर्न हेमिस्फेयर हो गया। तो ईस्टर्न हेमिस्फेयर के वह दो, इसलिए मैं ईस्टर्न हेमिस्फेयर के 105 टू 145 शैडो रीजन हो गया, और हमारे पास फिर 105 टू 145 वेस्टर्न रीजन के लिए, वेस्टर्न हेमिस्फेयर के लिए भी ये शैडो रीजन हो गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सॉलिड पार्ट आ गया, लिक्विड पार्ट आ गया, मीडियम चेंज हुआ, वहाँ पे रिफ्लेक्शन हुआ, जिसके चलते यहाँ पे कोई डिस्प्ले नहीं हुआ पी वेव का। ठीक है, अब इस पोर्शन की मैं बात करूं तो यहां से जब ये इन्होंने स्टार्ट किया तो हमें यहां पे कुछ जानकारी हो गया कि भाई यहां पे कुछ मीडियम चेंज हो रहा है। तो यहां पे मीडियम जब चेंज हुआ तो ये क्या हो गया, यहां से टकरा के फिर इसी डायरेक्शन में मूवमेंट इनका स्टार्ट हो गया, क्योंकि ये तो लिक्विड में ट्रेवल ही नहीं करते हैं। जब लिक्विड में ट्रेवल नहीं करते तो इसी डायरेक्शन में इनको सिर्फ मूवमेंट हुआ, और फाइनली टोटल यहां से लेके यहां तक 105 टू 105 हमारे पास इंटायर जो रीजन रहा वो हमारे लिए शैडो रीजन रहा एस वेव के लिए। ठीक है, अब इस एस वेव से हमारे पास और पी वेव के ट्रांसमिशन के थ्रू हमें यह पता चला कि मतलब अर्थ के अंदर हमारे पास मीडियम चेंज हो रहा है। मीडियम चेंज हो रहे हैं इसलिए पता चला क्योंकि वहां पे डेंसिटी चेंज हुआ, रिफ्लेक्शन हुआ। अब मीडियम जब चेंज हुआ तो भाई ऐसा क्या पदार्थ है, तो या फिर सॉलिड हो गया या फिर लिक्विड हो गया, गैसेस तो स्टेट है नहीं वहां पे इनसाइड द अर्थ। ठीक है, तो सॉलिड और लिक्विड के लिए फिर हमारे पास वहां पे हम अभी एक वहां पे छोटा सा डायग्राम देखेंगे जिससे आप क्लियरली समझ सकते हैं कि कैसे वहां पे हमारे पास ये एस वेव मूव कर रहे थे और पी वेव मूव कर रहे थे, और जिसके थ्रू हमें ये एक जानकारी मिला कि हमारे पास इंटायर इनसाइड द अर्थ हमारे पास सेंटर में क्या है, कुछ है जो कि लिक्विड फॉर्म में, जिसके चलते हमारे पास एस वेव वहां से टोटली रिफ्लेक्ट बैक हो गया और हमारे पास एक कंप्लीट 105 टू 100 ईस्ट टू 100 बेस्ट हमारे पास एक इंटायर शैडो रीजन मिला, जहां पे हमारे पास कोई भी एस वेव कंप्लीटली वहां से डिसअपियर हो गया और कोई भी वहां पे एस वेव अपीयर नहीं हुआ। और इस रीजन में हमारे पास सिंपली 105 टू 145 वेस्ट और 145 टू 100 ईस्ट, मैं यहाँ पे सिंपली यहाँ पे शैडो रीजन बता रहा हूं, जो कि किसके चलते हुआ, ड्यू टू रिफ्लेक्शन ऑफ पी वेव ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ लिक्विड सब्सटेंस और लिक्विड मटेरियल इनसाइड द अर्थ, दैट इज कॉल्ड एज कोर। ठीक है, अब इसके चलते हमें क्या जानकारी मिला कि पी वेव कहीं पे स्पीड ज्यादा हो रहा है उनका, कहीं पे मूवमेंट वो काफी आसानी से कर रहे हैं, जिसके चलते हमने क्या किया, ग्रेडिंग किया, मतलब हमारे इंटायर सरफेस का ग्रेडिंग किया। और यहां पे आप कुछ इस तरह से समझ सकते हैं कि कैसे उनका मूवमेंट हुआ है और कैसे उनका मूवमेंट इनसाइड द अर्थ हुआ, जिसके चलते हम उनका शैडो रीजन मिल रहा है, और कैसे उनका हमारा वहां पे कंप्लीट रीजन मिल रहा है उनका अपीयर होने का। ठीक है, दैट इज कंटिनेंट, फर्दर दिस इज ओशन। देखिए रिजल्ट जो हमारे पास आ रहा है मैं उसकी बात बता रहा हूं।
चलिए इसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। जो रिजल्ट आया हमारे पास, जिससे आसानी से ये समझा जा सकता है कि कैसे उनका मूवमेंट हो रहा है। ठीक है, पी रीजन का मैं और एस रीजन का मैं बात बता रहा हूँ कि कैसे 105 टू, वहाँ पे अगर मैं बताऊँ तो 105 टू 145 दोनों के लिए क्या शैडो रीजन था फॉर बोथ पी एंड एस वेव, और 0 टू 105 हमारे पास दोनों था हमारे पास अपीयरेंस रीजन फॉर बोथ पी एंड एस वेव, और 145 टू 180 जो था केवल था अपीयरेंस रीजन फॉर किसके लिए था, फॉर ओनली पी वेव के लिए। ठीक है, तो देखिए अभी यहां से समझने का जो जानकारी दे रहा हूं कि स्टार्टिंग में हमारे पास एक छोटा सा जानकारी देता हूं कि एस्थोनोस्फेयर प्लस क्रस्ट फॉर्म्स इंटायर लिथोस्फेयर। लिथोस्फेयर डीप इनसाइड द अर्थ अप टू 200 किलोमीटर। हमारे पास क्रस्ट का जो लेंथ हो गया वो 40 से 45 किलोमीटर हो गया। ठीक है, और बाकी जो रीजन यहां से यहां बच गया एस्थोनोस्फेयर। एस्थोनोस्फेयर इज मोल्टेन स्टेट हमारे पास है, मोल्टेन हमारे पास है, जो कि हम बोलते हैं वहाँ पे मैग्मा है। ठीक है, और ये हमारे पास सेमी लिक्विड फॉर्म में है, तो ये हमारे पास इसके ऊपर जो टेक्टोनिक प्लेट से वो ट्रेवल कर रहे हैं। अब चूंकि यहाँ पे पी और एस वेव दोनों वहाँ पे डाउन हो गया, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास वो प्रॉपर उनका मीडियम नहीं है, वो स्यूडो मीडियम है उनके लिए, ना सॉलिड है वो ना लिक्विड है। ठीक है, इसलिए कहीं पे वो लिक्विड फॉर्म में है तो तुरंत उसके बाद उसी में हमारे पास कोई रॉकी सबस्टांस है, तो वहाँ पे हमारे पास बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन हो रहा था, इसलिए पी वेव और एस वेव दोनों डाउन हो गया। और यहाँ पे आप देख रहे हैं जहाँ पे हमारे पास दोनों कंप्लीट अपीयर हो रहे हैं, तो पी और एस वेव जो कि पूरा कंप्लीटली सॉलिड है, तो ये सॉलिड हो गया, ये सेमी सॉलिड हो गया, या फिर आप बोल सकते हैं फिर से ये हमारे पास सॉलिड आ गया। और यहाँ पे इस मीडियम को आप समझिए तो ये हमारे पास सॉलिड है, ये भी सॉलिड है, बहुत ज़्यादा सॉलिड है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं, सॉरी, ये यहाँ पे देख रहे हैं हमारे पास प्योर लिक्विड है, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास एस वेव है ही नहीं, इसलिए हमारे पास ये क्या है, प्योर लिक्विड फॉर्म में। प्योर लिक्विड फॉर्म में इसलिए क्योंकि हमारे पास एस वेव जहाँ पे गायब हो गया वहाँ पे हमारे पास सॉलिड, यहाँ पे भी आप बोल सकते हो कि यहाँ पे भी सॉलिड वेव है लेकिन बहुत कम है, तो यह भी लिक्विड वाला फॉर्म में है। ठीक है ना, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास ये सॉलिड है। बहुत ये सरप्राइज वाली बात है कि इनसाइड द कोर हम लोग समझते हैं कि वो है कि सॉलिड फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में होना चाहिए, तो लिक्विड फॉर्म में इसलिए नहीं है क्योंकि एक्सेस टेम्परेचर और प्रेशर के चलते वो लिक्विड भी क्या हो गया, फाइनली सॉलिडिफाई हो गया। तो इसलिए सबसे सेंटर में हमारे पास जो लीस्ट पॉइंट, सेंटर पॉइंट से सेंटर पॉइंट के पास हमारे पास जो मटेरियल है वो हमारे पास सॉलिड स्टेट में, इसलिए हमारे पास वहाँ पे पी वेव काफ़ी रैपिडली वहां से ट्रैवल करता है। ठीक है, इसके बाद अगर मैं बात करूं तो उसके जैसे ऊपर गए तो वहां पे कंप्लीटली हमारे पास सॉलिड है ही नहीं, तो सिर्फ लिक्विड है, तो वहां पे सिर्फ क्या ट्रैवल कर रहा है, सिर्फ पी वेव ट्रैवल कर रहे हैं। इसके लेटर ऊपर आ गए हमारे पास, तो यहाँ पे हमारे पास पी वेव है, साथ में एस वेव थोड़ा आया है, तो वहां पर मतलब आप समझ सकते हैं कि ज्यादा भी अमाउंट हमारे पास लिक्विड है। ठीक है, इसके बाद हमारे पास अगर मैं बात करूं सॉलिड स्टेट का, जो कि हमारे पास अपर मेंटल पार्ट है, इसमें अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे हमारे पास सॉलिड, थोड़ा सॉलिड मटेरियल आ गया, मतलब हमारे पास पी वेव और एस वेव दोनों दिख रहे हैं, तभी हमारे पास एस मटेरियल, एस वेव वहां पे एग्जिस्ट कर रहा है। अब अगले रीजन में हमारे पास यहाँ पे मैंने बताया कि यहाँ पे सेमी सॉलिड, स्यूडो सॉलिड्स हैं, जिसके चलते हमारे पास क्या हो गया, वो एस्थोनोस्फेयर का रीजन फॉर्म किया, मोल्टेन स्टेट में भी है, और वहां पे मैक्सिमम अमाउंट हमारे पास क्या है, मिले जुले फॉर्म में है। ठीक है ना, तो इसलिए हमारे पास वो मैग्मा वहां पे जो भी है मोल्टेन फॉर्म में भी होते हुए बावजूद भी किया है सेमी सॉलिड के फॉर्म में, इसलिए हमारे पास दोनों का एग्जिस्टेंस डिक्लाइन हो गया। अब फाइनली हमारे पास ये क्रस्ट में तुम्हें पता है कि प्योर सॉलिड है, रॉकी सबस्टांस से प्लेट्स हैं, जिसके चलते यहाँ पे बहुत आसानी से ट्रैवल करता है। और फाइनली हमारे पास ये अपर पोर्शन जो कंटिनेंट हो गया, और ये ओशन हमारे पास क्रस्ट के पार्ट है। तो अब इसकी कंटिनेंट्स हमारे पास मैंने कल भी बताया था 35 किलोमीटर, 35 किलोमीटर, और ये ओशन का डेप्थ 5 किलोमीटर के अंदर
हमारे पास इनसाइड द क्रस्ट है हमारे पास, ठीक है। तो ये जो हमारे पास क्लासिफिकेशन हो गया, ये हमारे पास डिफाइन किया क्रस्ट मैंटल कोर। तो ये कंटिन्यू जो 3500 किलोमीटर, अप्रॉक्सीमेटली 3500 किलोमीटर का डीप इनसाइड द अर्थ जो रीजन है वो कोर कहलाया। कोर मतलब यहाँ पे मैक्सिमम डेंसिटी है हमारे पास, मैक्सिमम डेंसिटी है, ठीक है, जिसके चलते हमारे पास यहाँ पे सॉलिड है और टेम्परेचर भी चूंकि यहाँ पे मैक्सिमम है और प्रेशर भी बहुत ज़्यादा है। टेम्परेचर प्रेशर मैक्सिमम होने के चलते इस स्टेट में सॉलिड भी है और लिक्विड स्टेट में भी है, ठीक है। तो ये अपर मेंटल को, इसको हमने पार्ट में बोला जहाँ पे प्योर लिक्विड फॉर्म है और जहाँ पे सॉलिडिफाइड हो गया वो हमारे पास लोअर मेंटल हो गया, ठीक है। अब इसके जस्ट ऊपर वाले पार्ट में आते हैं जहाँ पे हमारे पास जो कि ठीक लिक्विड वाले पार्ट के ऊपर जो कि मेंटल वाले पार्ट में आ गए हैं। तो मेंटल वाले के जस्ट ऊपर वाले जो पार्ट हैं वो हमारे पास लोअर मेंटल है, जो कि हमारे पास अभी भी लिक्विड स्टेट में है। और इसके ऊपर वाले जैसे जैसे जाएंगे आप थोड़ा सा सॉलिड स्टेट में मिलेगा, तो जो कि क्या है हमारे पास, जहां से हमारे पास पी वेव और एस वेव आना सा थोड़ा सा हमें दिखे थे, जो कि अपर मेंटल का पोर्शन है। टोटल जो हमारे पास अर्थ के अंदर जो हमारे पास उनका डेप्थ है मेंटल का रीजन का 2900 किलोमीटर का हो गया। अब उसके ऊपर आ जाइए, बाकी जो पोर्शन आ गया हमारे पास लिथोस्फेयर में आ गया, मतलब लिथोस्फेयर इज होल कंबाइंड पार्ट ऑफ द एस्थेनोस्फेयर एंड देन क्रस्ट। तो एस्थेनोस्फेयर हमारे पास हो गया, जो बचा हुआ पोर्शन में बता दे रहा हूं 200 किलोमीटर, ये 40 to 45 किलोमीटर आप उसमें सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, यू कैन कैलकुलेट एस्थेनोस्फेयर, ठीक है। तो ये जो पार्ट हो गया हमारे पास प्योर सॉलिड है और ये सेमी सॉलिड है। सेमी सॉलिड हमारे पास कंप्लीटली पी और एस वेव वहां पे कंप्लीटली डिसअपियर हो गया, जिसके चलते और डिसअपियर के और थोड़ा सा पी वेव तो वहां पे डिक्लाइन कर गया स्पीड। तो इसलिए हमारे पास पी वेव और एस वेव के थ्रू हमें भूकंप के थ्रू और पी वेव और एस वेव के थ्रू जो जानकारी मिलती है उसे हमें ये पता चलता है कि हमारा इंटायर जो अर्थ का सरफेस है, इंटायर इंटरनल स्ट्रक्चर जो अर्थ का है वो किस सब्सटेंस से मिलके बना हुआ है। ये स्ट्रक्चर से आप समझ सकते हैं। इसके पहले मैंने बताया था कि अभी इनका डेंसिटी में बात करूं तो इनका डेंसिटी मैक्सिमम है, ठीक है ना, कोर का। देन अभी मैं अगले जब बताऊंगा इनका क्लासिफिकेशन करेंगे क्रस्ट मेंटल कोर का, तो वहां पे इनका डेंसिटी थोड़ा सा डिक्रीज कर गया। फिर लेटर ये हमारे पास सबसे लाइटेस्ट पोर्शन हो गया हमारा क्रस्ट, ठीक है। तो ये हमारे पास बेसिक क्लासिफिकेशन था। आज हमने भूकंप को डील किया काफी अच्छे से, अर्थक्वेक को काफी अच्छे से डील किया है। ये सारे टॉपिक को आप समझते हुए अगर फिर भी आपको कोई डाउट लगता है तो आप हमें कमेंट में आइए और बताइए कि क्या आपका कोई भी डाउट है, उसे मैं बिल्कुल डिस्ट्रॉय करूंगा। आज यहीं तक रहने देते हैं दोस्तों। तो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आइए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, रिकमेंड कीजिए और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा। और डिस्क्रिप्शन में फेसबुक का लिंक दिया हो तो वहाँ पे जाइए, करंट अफेयर्स में वहाँ पे डेली अपडेट कर रहा हूँ, तो वहाँ पे अपडेटेड रहिए और अपने नीडी फ्रेंड्स को भी बताइए जो कि जिन्हें आपके साथ वो भी बेनिफिटेड हो। तो थैंक यू सो मच।